हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर अंजू। आज मैं आपसे शेयर करूंगी फिटकरी के बेनिफिट के बारे में। इसको आयुर्वेद में स्फटिक भस्म और सुब्रा भस्म भी कहा गया है। जिन लोगों को खांसी है वो बहुत ज्यादा बनी हुई है, कफ है वो बहुत ज्यादा जमा हुआ है और जमे हुए कफ की वजह से जो रोगी है वो बार बार खांस कर उसके चेस्ट में है वो दर्द होने लग जाता है, या फिर कफ बहुत ज्यादा जम गया है, इसकी वजह से जो लंग्स है वो बहुत हार्ड हो गए हैं और प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पा रहे हैं। इस कफ को पिघला कर बाहर निकालने का काम है वो जो स्फटिक है या फिटकरी है वो अमृत के समान करती है। तो इसके लिए क्या करना है, आपको 250 mg फिटकरी या स्फटिक भस्म लेनी है और उसको शहद के साथ मिलाकर अगर आप इसका सुबह शाम सेवन करेंगे, जो आपका जमा हुआ कफ है वो पिघलकर धीरे धीरे बाहर निकल